एक घने जंगल में दो छोटी चिड़ियां रहती थीं, चींची और मिट्ठू। चींची फुर्तीली और साहसी थी, जबकि मिट्ठू शांत और समझदार। एक दिन उन्होंने जंगल में एक चमकीला पत्थर देखा। चींची तुरंत उसे अपनी चोंच में उठाकर ले आई। उसे लगा कि ये एक अनमोल खजाना है। मिट्ठू ने पत्थर को ध्यान से देखा और कहा, चींची, यह सिर्फ एक रंगीन पत्थर है। असली खजाना तो जंगल में छिपे मीठे फल और अनाज हैं। चींची को मिट्ठू की बात समझ में आ गई। दोनों चिड़ियां फिर से उड़ी और मिलकर उन्होंने स्वादिष्ट जामुन और पके हुए दाने खोजे। उस दिन उन्हें एहसास हुआ कि सच्ची दौलत मिलकर काम करने और प्रकृति की सुंदरता में छिपी है, न कि चमकती हुई चीजों में। इसी तरह की मजेदार वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक, शेयर और कमेंट करें।